मैं तो आपसे पूछना चाहता हूं, 500 रुपए में आप गैस सिलेंडर चाहते हैं? चाहिए नहीं चाहिए? माता बहनों, 1500 रुपए चाहिए नहीं चाहिए? किसान भाइयों, कर्जा माफी चाहिए नहीं चाहिए? कर्मचारियों को पुरानी पेंशन चाहिए नहीं चाहिए? 100 रुपए 100 यूनिट बिजली चाहिए? मैं आगे और कुछ भी कहूंगा। आपको पंप का आधा रेट चाहिए? हमने आधा किया था। ये जो हमने किया, मैं उसको गिनाना नहीं चाहता कि अगर कोई गवाह है, हमारे कार्यकाल का कोई गवाह है, ये आप हैं। आप पूरे प्रदेश की तस्वीर रख लीजिए अपने सामने और तस्वीर देखते हुए सच्चाई पहचानिए। सच्चाई पहचानिए। अगर आप भविष्य सुरक्षित रखना चाहते हैं सिंगरौली का, आप भविष्य सुरक्षित रखना चाहते हैं मध्य प्रदेश का, तो ये तस्वीर अपने सामने रख लीजिए और फैसला करिएगा। भविष्य सुरक्षित रखिएगा, हमारे नौजवानों के भविष्य सुरक्षित रखिएगा, हमारे किसानों का, हमारे मजदूरों का भविष्य सुरक्षित रखिएगा।